Hey guys, welcome to day 16 of me opening my 30 birthday gifts. Halfway through हम हो चुके हैं, तो चलो मम्मी what are we अब opening देखते today? हैं इसमें से आज का गिफ्ट जी पार्सल। हाँ कुछ Kins, one of my favorite stores. मेरा भी और मम्मी का भी है ना, आपको भी पसंद है। ओह वाव, अच्छा है, बहुत सुंदर सुंदर कलर मम्मी, सारे कलर शूज के साथ मैचिंग। आई रियली लाइक इसका कलर, ना ये सिल्वर है ना गोल्ड है ना, एंड ये सबके साथ जाएगा। मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं है, दिस इज वेरी वेरी डिफरेंट एंड यूनिक है ना। दिस वाज माय डे 16 का गिफ्ट। कम बैक टुमारो फॉर डे 17।